आइए दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं नीड फॉर स्पीड ओनली फॉर 20 MB में। हाँ जी, ओनली फॉर 20 MB में। फर्स्ट आपको अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं तो आपको एक ही ब्राउज़र की सलाह देता हूँ, इजी ब्राउज़र। ओपन कर ले। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च कीजिए ब्लैक मार्केट स्पेस APK सर्च करके आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद जो फर्स्ट आप में से कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। मैं तो फर्स्ट वाली कर रहा हूँ। फिर आपको यहाँ से आपको डाउनलोड पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेनी है। मैं डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा है, तो क्लोज कर दीजिए। अब डाउनलोड करने के बाद आप इसको इंस्टॉल कर देना। उसके बाद आप अपने ब्लैक मार्केट को ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद आप यहाँ पे सर्च मार सकते हैं नीड फॉर स्पीड मोस्ट वांटेड। दोस्तों, इसमें आपको GTA सैन एंड्रेस वो भी मिल जाएंगे, बहुत गेम मिल जाएंगे आपको इसमें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है। आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैंने इंस्टॉल करके रखा है, आप जैसे देख सकते हैं।